आखिर क्यों यह मछली ऐसी आवाज़ें निकाल के शोर मचाती है? 20 सेकंड दो, मैं बताता हूँ। देखो, यह है डॉल्फिन, समंदर की सबसे बुद्धिमान प्राणी। क्योंकि यह इंसानों की तरह प्रॉब्लम को सोच समझकर सॉल्व करती है, एक दूसरे का नाम रखती है और तो और एक यूनिक आवाज़ निकालकर उनसे बातें भी कर सकती है। बिल्कुल, रिसर्चर्स ने बताया कि डॉल्फिन सबसे कॉम्प्लेक्स कम्युनिकेशन टेक्निक यूज़ करती है एक दूसरे से बातें करने में, और हर एक डॉल्फिन की अपनी खुद की यूनिक आवाज़ है, बिल्कुल इंसानों की तरह।